टॉप 5 ऐसे हाउस प्लांट्स जिनको महीने में एक बार पानी देने के बावजूद भी सरवाइव कर जाते हैं। स्नेक प्लांट एक ऐसा हाउस प्लांट है जो लो मेंटेनेंस में भी सरवाइव कर सकता है। इसकी लॉन्ग स्ट्रेट लीव्स वाटर को लंबे समय तक स्टोर करने में हेल्प करती है। पोनीटेल पाम इसकी यूनिक लुकिंग स्ट्रक्चर ही पानी को स्टोर करने में हेल्प करता है। एलोवेरा एक ऐसा पॉपुलर सकुलेंट जो विदाउट पानी भी हेल्दी रहता है। इसको ब्राइट सनलाइट एंड वेल ड्रेन सॉइल की नीड होती है। जेड प्लांट इसकी ग्लॉसी ग्रीन लीव्स हेल्प करती है पानी को स्टोर करने में, जिससे ये काफ़ी टाइम तक हेल्दी रहता है। वाइट पोथोस उन लोगों के लिए जो फ्रिक्वेंटली वाटरिंग करना भूल जाते हैं, उनके लिए वाइट पोथोस इज़ द बेस्ट ऑप्शन।